बैंगलोर न्यूज़ टुडे में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे खबर मध्य प्रदेश से आ रहा है। देखा जा सकता है जिस डॉक्टर ने आके यहाँ पे प्रिस्क्राइब किया था कोल्ड ड्रिप कॉफ सिरप बच्चों को, जिसके बाद आके यहाँ पे जो 11 बच्चे मारे गए, उस वजह से यहाँ पे देखा जा सकता है डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया गया है। डॉक्टर जिसने आके यहाँ पे मध्य प्रदेश के छांडवार जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे आके प्रिस्क्राइब किया था बच्चों के लिए कोल्ड ड्रिप कॉफ सिरप, जिसके बाद खाने के बाद यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं जो 11 बच्चे हैं वो मारे गए तुरंत बाद उसके। तो देखा जा सकता है जो डॉक्टर जिसने प्रिस्क्राइब किया उसको आके यहाँ पे गिरफ्तार कर लिया गया है पुलिस के द्वारा। ओवरऑल यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं काफ़ी सारे बच्चों को यहाँ पे ट्रीट किया गया था इस क्लिनिक के अंदर। जो चला रहे थे यहाँ पे प्रवीण सोनी, और देखा जा सकता है प्रवीण सोनी को यहाँ पे गिरफ्तार कर लिया गया है मध्य प्रदेश के पुलिस के द्वारा। और देखा जा सकता है पीडियाट्रिशियन है, और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं जो सोनी है वो आके यहाँ पे गवर्नमेंट डॉक्टर है जिन्होंने आके यहाँ पे प्रिस्क्राइब किया था कॉफ सिरप बच्चों के लिए, जो आके यहाँ पे ट्रीटमेंट के लिए आए थे उनके प्राइवेट क्लिनिक पे। और देखा जा सकता है कि यहाँ पे जो ये कॉफ सिरप है वो सच्चा है, ये दिखाने के लिए प्रवीण सोनी खुद भी आके यहाँ पे इस कॉफ सिरप का सेवन किए, और जिसके बाद देखा जा सकता है उन्होंने भी आके यहाँ पे अपना होश खो दिया। तब सोच सकते हो जो छोटे बच्चे थे उनके बॉडी पे कितना बड़ा असर पड़ा होगा। फिलहाल के लिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं जो कोल्ड ड्रिप नाम का एक कॉफ सिरप है उसको आके यहाँ पे सरकार बैन करने की कोशिश कर रही है। और देखा जा सकता है गवर्नमेंट ने यहाँ पे अलर्ट कर दिया है सारे डॉक्टरों को कि वो लोग आके यहाँ पे कोल्ड सिरप बिल्कुल रिकमेंड ना करें 2 साल के बच्चों से लेके यहाँ पे 5 साल के बच्चों तक, क्योंकि यहाँ पे साइड इफ़ेक्ट काफ़ी हो सकते हैं। और आप अगर रिपीटेडली चेंज करते रहते हो कॉफ सिरप तो यहाँ पे बॉडी के ऊपर नेगेटिव असर भी आ सकता है। तो उस वजह से यहाँ पे डॉक्टरों को ये आके स्ट्रिक्टली रिकमेंड किया गया है या फिर आपके लोग की एडवाइस किया गया है कि बच्चों को बिल्कुल आके यहाँ पे कोल्ड के लिए या फिर कॉफ़ के लिए यहाँ पे कॉफ सिरप ना दिया जाए। उसके बदले यहाँ पे मेडिसिन दे सकते हो, क्योंकि कोल्ड सिरप के अंदर यहाँ पे काफ़ी सारे ड्रग्स रहता है या फिर आपके लोग की कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशंस रहते हैं, जिसकी वजह से बच्चों के हेल्थ के ऊपर बुरा असर पड़ सकता है। उस वजह से यहाँ पे इसको बिल्कुल आके एडवाइस नहीं किया जा रहा है। और भी कोई अपडेट होगा इसके रिगार्डिंग तो आपको इस चैनल के अंदर मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस। थैंक यू।